रोजाना सीखें कुछ नया बनाना विद रोजाना खाना। सब्सक्राइब कीजिए रोजाना खाना को और प्रेस कीजिए इस नोटिफिकेशन बेल को। नमस्कार दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ मसूर और अरहर दाल और पालक मिक्स करके पालक वाला दाल। तो मैं आज पालक वाला दाल बनाऊंगी। तो आप पालक वाला दाल के लिए कोई सा भी दाल ले सकते हैं, जैसे कि मसूर, अरहर और चना का भी दाल ले सकते हैं। तो मैं दोनों को मिक्स की हूँ, अरहर और मसूर। ये देखिए, हम एक तसली में पानी को गर्म करने के लिए चढ़ा दिए हैं। ये हम दाल लक्कड़ पे बना रहे हैं। लक्कड़ पे जो भी खाना आप बनाएंगे बहुत ही टेस्टी बनता है। तो ये देखिए, हम पानी जैसे ही गर्म होगा इसमें दाल धो लिए हैं, उसे हम डालेंगे। तो यहाँ पे हमारा दाल धुला हुआ है और पानी गर्म हो गया है, तो हम डाल ले रहे हैं सारा दाल को। तो दाल को अच्छे से डाल लें आप भी। आप एक बार लक्कड़ के चूल्हा पर जरूर कोई सी भी रेसिपी आप बनाकर ट्राई करें। और ये देखिए, हम पालक को बिल्कुल बारीक बारीक काटे हैं, अच्छे से धो लिए हैं डूबते हुए पानी में। अब हम दाल में ही साथ के साथ डाल दे रहे हैं। तो जैसे कि हम दाल भी डाल लिए और पालक भी डाल लिए, आप देख सकते हैं दोनों चीज को मैं डाल ली हूँ। और यहाँ पे हम डाले हैं हल्दी। तो हल्दी इतना ही डालेंगे जितना हमारा दाल अच्छा से पीला हो जाए। और हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। और हम इधर लकड़ का भी ध्यान रखेंगे और ऊपर से किसी ढक्कन से हम ढक देंगे। बीच बीच में लकड़ का भी ध्यान रखना पड़ता है लकड़ के चूल्हे पे खाना बनाते वक्त। ये देखिए, हम थोड़ा सा लहसुन का कलियां को छील के बारीक काट लिए हैं और थोड़ा सा हरा मिर्च को भी हम काट लिए हैं। इसे हम दाल में ही डालेंगे। इससे दाल का टेस्ट 4 गुना बढ़ जाएगा और बहुत ही अच्छा लगेगा दाल खाने में, पालक वाला दाल। तो ये पालक वाला दाल गांव में बहुत बनता है, या किसी भी स्टेट में है तो बनता है ये पालक वाला दाल, और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। तो आप चाहें तो इसे किसी के साथ भी खा सकते हैं, जैसे कि रोटी, चावल, या आप इसे सूप के तौर पे भी पी सकते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे कि हमारा दाल हल्का सा गल चुका है। ये देखिए, बहुत ही अच्छा गल चुका है। तो थोड़ा सा मैं और इसे गलने दूंगी। थोड़ा सा मैं और गलने के लिए छोड़ देती हूँ। उसके बाद में मैं उठा कर देखती हूँ 5-6 मिनट के बाद में। तो यहाँ पे हमारा दाल बिल्कुल अच्छा से गल चुका है। तो थोड़ा सा अगर आपके पास दाल घोटनी है तो दाल घोटनी से घोट लें। मैं यहाँ पे जंगल में बना रही हूँ दाल, तो हमारे पास दाल घोटनी अवेलेबल नहीं है। तो मैं इस करछी से ही हल्का हल्का घोट लूंगी, या थोड़ी देर के लिए मैं और पकने दूंगी, तो ये गल जाएगा दाल बिल्कुल अच्छा से। तो इस तरह से आप दाल बनाते हैं तो बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। तो मैं थोड़ी देर के लिए और पका लेती हूँ और इसी करछी से थोड़ा थोड़ा घुमाते रहूंगी कि जो दाल साबुत है वो अच्छा से गले। तो आप चाहें तो इसे लाल मिर्च, जीरा और लहसुन से तड़का लगा सकते हैं। तो ये दाल पालक वाला मेरी बहन बनाई है, तो टेस्ट करके वही बताएंगी कि कैसा बना है। तो वो टेस्ट करके बताएंगे, आप सुनिएगा और आप इस तरह से जरूर बनाएं। और मैं आपको इसे टेस्ट करके भी दिखलाती हूँ कितना टेस्टी है। तो हमारा दाल बहुत ही टेस्टी बना है, पालक वाला। तो ये देखिए, हमारा दाल कितना अच्छा गाढ़ा बना है। इसे हम चावल से या फिर रोटी से खा सकते हैं। तो मैं इसे टेस्ट करके आपको बताती हूँ। हमारा दाल बिल्कुल ही टेस्टी बना है। आप कभी भी बनाएं तो इसी तरह बनाएं। अगर आपको हमारा ये पालक वाला दाल का रेसिपी पसंद आए तो इसके नीचे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और सब्सक्राइब के पास में जो बेल आइकन है उसे जरूर क्लिक करें। और हमारे बनाए गए अन्य रेसिपी को देखने के लिए दिए गए लिंक पे क्लिक करें। तो हम मिलते हैं आपसे एक नई रेसिपी के साथ।